तो फर्क है। सांस खांसी थी तुम्हें, कितना फर्क है? 100 में से 80%। 80% आराम है। तुम्हें सांस खांसी है, टीबी है? टीबी हुई थी पहले। टीबी हुई थी। फिर हाँ। टीबी में एक साइड का फेफड़ा खत्म। एक साइड का फेफड़ा खत्म हो गया, ऑपरेशन तो नहीं किया? ना। नहीं किया। अच्छा, फिर सांस फूलने लग गई। कितनी साल से आपको सांस की दिक्कत? ये हो गए कम से कम 4-5। 4-5 साल से। कहाँ से आए हो? राजगढ़। ये राजगढ़ सादुलपुर। ये नहीं, राजगढ़ तहसील। राजगढ़ अलवर से। हाँ हाँ। तो बुखार छोड़ नहीं रहा है। बुखार नहीं छूट रही, बाकी और यहाँ पे ये सर में ऐसे सुई सी चुभती है। बाकी सांस में 80% आराम है। सांस में और खांसी में। सांस खांसी में 80% आराम है। यहाँ से सुइयाँ सी चुभ रही हैं। हाँ। और